हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रफुल्ल। आप दे रहे हैं प्रफुल्ल की टीच। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या दोस्तों आपके भी फोन में से आवाज आना बंद हो गई है। चाहे वो कारण दोस्तों आपका कोई भी हो सकता है, चाहे आपके फोन में मिट्टी चली गई हो, चाहे आपके फोन में पानी चला गया हो, चाहे दोस्तों आपका फोन का स्पीकर बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा हो और आप सोच रहे हैं कि आप दोस्तों अपने फोन को सर्विस सेंटर पर ले जाएं, वहां पे दोस्तों आप अपना नया स्पीकर करवा लें, वहां से दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व तो हो जाएगी, लेकिन आपका खर्चा होगा। यहाँ पे दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जो कि सेटिंग आप यदि करते हैं तो आपको दोस्तों अपने फोन को सर्विस सेंटर पर ले जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और दोस्तों आप अपने फोन की आवाज को दोगुना कर सकते हैं, वो भी बिना किसी दिक्कत के और बिना किसी परेशानी के। चलते हैं स्क्रीन द्वारा मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आपको अपने फोन को बिना सर्विस सेंटर पर ले आए हुए अपने फोन की आवाज को वापस लाना है। ठीक है, चलते हैं स्क्रीन पर। आइए दोस्तों, यदि आपके भी फ़ोन में से आवाज़ आना बंद हो गई है बिल्कुल ही, आप दोस्तों कहीं पे भी म्यूजिक वगैरह सुनते हैं या यूट्यूब पर वीडियो वगैरह सुनते हैं तो वहाँ पे दोस्तों आपकी आवाज़ कम हो गई है, दोस्तों आज की वीडियो पे आपने बिल्कुल सही क्लिक कर दिया है। आज की वीडियो में मैं आपको एक नंबर 1 ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि दोस्तों आपको अपने फ़ोन में करनी चाहिए यदि आपके फ़ोन में से आवाज़ आना बंद हो गई है या दोस्तों कम आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने फ़ोन का क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन खोलना है। क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन खोलने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली सर्च करना पड़ेगा फिक्स माई स्पीकर। ठीक है, इस तरह से सर्च करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपके सामने पहली लिंक मिल जाएगी, इसी पे दोस्तों आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको दोस्तों मैं बता दूँ, यदि आपके फ़ोन में पानी चला गया है या दोस्तों धूल मिट्टी चली गई है तो दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे बटन दे रहा होगा सफेद बॉक्स में, इस पर आपको क्लिक करना है। जिसके बाद आपके फ़ोन में एक साउंड आएगा जिससे ही आपकी दोस्तों धूल मिट्टी या पानी कण ऑटोमेटिक रिमूव हो जाएंगे और आपकी दोस्तों लगभग प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यदि आपकी प्रॉब्लम यहाँ से भी सॉल्व नहीं होती है तो मैं दोस्तों आपको सेकंड ट्रिक बताता हूँ, उसकी मदद से आप दोस्तों अपने फ़ोन की आवाज़ को 100% 100% वापस ला सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र को बंद कर देना है। अब दोस्तों आपको अपने फ़ोन की प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पे दोस्तों सेकंड ट्रिक बताने से पहले मेरी ये गुजारिश है, यदि आप दोस्तों मेरे चैनल पर नए आए हुए हैं दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को उन दोस्तों को शेयर कर देना जिन दोस्तों के फ़ोन में से आवाज़ आना बंद हो गई है या दोस्तों उनके फ़ोन में से आवाज़ कम आ रही है, जिससे कि वो भी दोस्तों इस वीडियो को देखकर अपने फ़ोन की आवाज़ को दोबारा ला सकें। यहाँ पे दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर सर्च करना पड़ेगा दोस्तों वॉल्यूम बूस्टर। इस तरह से सर्च करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपके सामने सेकंड वाली एप्लीकेशन मिल जाएगी या दोस्तों पहली वाली एप्लीकेशन को आप दोस्तों डाउन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं सेकंड वाली एप्लीकेशन को रिकमेंड करूँगा। यहाँ पे दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउन करने के बाद आपको दोस्तों ओपन कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों मेरी एप्लीकेशन आपके सामने ही इंस्टॉल हो रही है। यहाँ पे दोस्तों मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुकी है। इस एप्लीकेशन को डाउन करने के बाद आपको सिंपली ओपन करना है। अब मैं दोस्तों इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। यहाँ पे दोस्तों जैसे ही ओपन करेंगे एप्लीकेशन को आपसे दोस्तों परमिशन मांगी जाएगी, परमिशन को अलाउ कर देना है। यहाँ पे दोस्तों परमिशन को अलाउ करने के बाद यहाँ पे दोस्तों इस एप्लीकेशन का इंटरफेस आपको दोस्तों नीचे से मिलेगा। नीचे से पॉपअप खोलने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग वाला ऑप्शन दे रहा होगा, सेटिंग वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक और सेटिंग वाला बटन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आपके सामने ये वाला ऑप्शन दे रहा होगा मैक्सिमम अलाउ बूस्टर, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपका दोस्तों ऑटोमेटिक 60% पर सेट होगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ, यहाँ पे आप दोस्तों यदि सीधा 100% पर ले जाएंगे तो आपका दोस्तों फ़ोन का स्पीकर बेकार हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना 60% से ऊपर नहीं आना है। यदि आपके फ़ोन में साउंड 60% पर नहीं आता है तो दोस्तों आप 70% या 80% तक जा सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको इतना करने के बाद बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों 2 लाइन दे रही होंगी, पहला दे रहा होगा वॉल्यूम, फिर दे रहा होगा बूस्ट। यहाँ पे दोस्तों वॉल्यूम होता है जो कि दोस्तों आपके फ़ोन के वॉल्यूम के अनुसार आगे पीछे कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपका नीचे दे रहा होगा बूस्ट। यहाँ पे दोस्तों आपको बूस्ट पे यदि सबसे पहले तो 20% पे या 30% पे ले जाना है, जिसके बाद आपको दोस्तों अपने फ़ोन में एक म्यूजिक को ऑन करना है, फिर दोस्तों आपको उस म्यूजिक को प्ले करना है। वहाँ पे दोस्तों आपको चेक करना है कि यदि आपके फ़ोन में 20% पर साउंड सही आ रहा है तो दोस्तों बढ़िया बात है, नहीं आ रहा है तो दोस्तों यहाँ से आपको 40% तक कर देना है। जिसके बाद में दोस्तों गारंटी से कहता हूँ आपके फ़ोन में साउंड 100% आने लगेगा। यहाँ पे दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है दोस्तों आपको यहाँ पे 40 से 60% पर कर देना है। 60% पर करने के बाद आपको दोस्तों गाने को प्ले करना है,
फिर दोस्तों आप देख पाएंगे आपकी प्रॉब्लम 100% 100% सॉल्व हो गई होगी। इस तरह से आप दोस्तों बिना किसी सर्विस सेंटर पर जाए हुए अपने फ़ोन की आवाज़ को दोबारा से वापस ला सकते हैं, वो भी दोस्तों डीजे की माफिक। यहाँ पे दोस्तों आपको इतनी सेटिंग कर देनी है जिसके बाद आपके फ़ोन की आवाज़ पहले से दोगुनी हो जाएगी। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं। वीडियो में जानकारी मैंने आपको सारी दी है। वीडियो में जानकारी आपको बढ़िया लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम इसी तरह की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोज अक्सर आपके लिए लाते रहते हैं। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए राधे राधे, जय श्री महाकाल।